यह है दुनिया का सबसे खतरनाक परिंदा जो देखने में बिल्कुल इंसानों की तरह है और ये इतना खतरनाक है कि अगर आपको ये कहीं भी नजर आ जाए तो फौरन वहां से भाग जाना, क्योंकि इसके पास जाता ही आप एप्रोटाइज होकर बेहोश हो जाओगे और ये आपको कच्चा चबा जाएगा। ऐसा कहना है कुछ यूट्यूबर का, यानी मतलब कुछ भी व्यूज के लिए ये लोग कुछ भी बना देते हैं। दरअसल ये जानवर पूरी तरह से फेक है जिसको एक कंपनी ने बनाकर अपने टिकटॉक अकाउंट पर पोस्ट किया था। दोस्तों, अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना।